अरे यार, मार्केट में ऐसा भी चप्पल आ गया है क्या जो कहीं पर भी नहीं फिसलता। दरअसल ये लड़का YouTube पर एक वीडियो देखता है जिसमें दिखाया जाता है कि इस चप्पल को पहनने के बाद कितना भी फिसलने वाली जगह पर चले जाओ फिर भी आप नहीं फिसलोगे। ये सब देखकर इस लड़के को बिल्कुल भी यकीन नहीं होता है और फिर ये लड़का भी उसी सेम प्रोडक्ट को अपने घर पर मंगा लेता है और पहले अपने नॉर्मल चप्पल से फिसलने वाली जगह पर ट्राई करता है तो यह गिर जाता है और अब ये इस प्रोडक्ट को ट्राई करने वाला है। लेकिन क्या इस चप्पल को पहनकर ये लड़का सच में नहीं फिसलेगा? वो देखने से पहले अगर आप कोई भटकता हुआ आत्मा नहीं बल्कि एक इंसान हो तो इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। और याद रहे, ये काम वही करेगा जो एक इंसान है, कोई भटकता हुआ आत्मा नहीं। कृपया भटकता आत्मा वीडियो से दूरी बनाए रखें। और आप देख सकते हो ये तो सच में कमाल का चप्पल है।